Now, this is your chapter number 4. Chapter name is Programming Through QBasic. QBasic is a programming language. Through this, we can develop our programs. Now, see here, while executing programs, sometimes it becomes essential to change the order of execution of some statements or to repeat a particular set of statements to give given condition. These type of condition need logical decisions. Logical decision is decision making software that is based on multi-criteria decision making. Listen, this line says that whenever we need to change the order of execution, so we can change order of execution according to some condition. According to some condition. If the condition is true, then only we can change the order. Otherwise, we go with the same order. Now, look here. These type of condition needs logical decision. देखो यहाँ लिखा भी है. Here we need decision कि which one path is correct, which one path is wrong. Path means a way. कौन सा रास्ता सही है, कौन सा रास्ता गलत है, कौन सा रास्ता हमारा short है, कौन सा रास्ता हमारा long है. तो everything based on some condition. So decision we can take with the help of condition. If the condition is satisfied, then only we have to choose that particular way, that particular solution. So logical decision is nothing but it is a decision making software that is based on multi criteria. ठीक है, multi criteria decision making means हमारे पास बहुत सारे criteria होंगे. Criteria means some conditions. ठीक है, conditions होंगी. When these all the conditions are fulfilled, then only we can take our decision. Clear? So अब देखते हैं क्या क्या है इसमें. Now first one is if then statement. First is if then statement. If का means है यदि, यदि ऐसा होगा तो क्या होगा. ठीक है, now see here, this statement is used for decision making, decision based on the result of comparisons. Result of comparison means here we will have some condition. हमारे पास कुछ conditions होंगी. ठीक है, उन conditions के base पर we will take decision. So here decision is based on the result of comparison. If the result is true, then we follow that one. Otherwise, we follow another one like this. So syntax, syntax means some rules. Syntax मिला होता है rules. अब rule क्या होगा? If पहले हमें if लिखना है. After that condition. After that condition. If this condition is fulfilled, if this condition is correct, if this condition is true, जब ये सही होगी, then whatever statement is written after this condition, these statements will execute. ये statement हमारे चलेंगे, अदरवाइज कुछ भी नहीं होगा. ठीक है, मींस अदरवाइज इग्नोर एवरीथिंग, व्हाटएवर रिटन आफ्टर देन, देन के बाद जो भी लिखा होगा वो सब रुक जाएगा जब कंडीशन हमारी फॉल्स होगी. कंडीशन ट्रू होती है, कंडीशन फुलफिल होगी, कंडीशन ट्रू फुलफिल करेक्ट कुछ भी हो जाए, तो उस टाइम पर हम ये स्टेटमेंट जो लिखे होंगे वो एग्जीक्यूट कराएंगे, वो चलाएंगे. लेकिन मान लो कंडीशन ही हमारी फॉल्स हो जाती है, तो वो बाकी इफ इसके बाद देन के बाद जो भी लिखा होगा वो सबको इग्नोर कर देगा. देखो यहाँ लिखा भी है, इफ द कंडीशन इज ट्रू, कंडीशन इज ट्रू मींस कंडीशन इज फुलफिल्ड, देन द इंस्ट्रक्शंस स्पेसिफाइड आफ्टर देन इज एग्जीक्यूटेड. मतलब जो देन के बाद स्टेटमेंट लिखे हैं वो सारे स्टेटमेंट हमारे एग्जीक्यूट करेंगे, मतलब चलेंगे. एग्जीक्यूट मतलब होता है रन करना, चलेंगे. If the condition is false, मान लो हमारी condition false हो जाती है, then the control shift to the end if. तो control हमारा end if में चले जाएगा और ignore everything, ignoring everything after the then statement on that line. ठीक है, और उसमें then के बाद जो लिखा होगा वो सब कुछ ignore कर देगा. Now see here program. Program number one, CLS. This command is helpful to clear our output screen. CLS, CL stand for clear screen, CL stand for clear, S stand for screen. So clear screen. Input,
डू यू वॉन्ट टू प्रिंट नंबर्स 1 to 4, क्या आपको 1 to 4 नंबर प्रिंट करने हैं? ठीक है, why dollar, it is written why dollar. As you've seen in the previous class, class 6, मैं same chapter आपके पास होगा, Q basic आपके पास था, ठीक है? In that dollar sign is written, dollar sign is used to take only string type of value. String means होती है character type of value. जब आप character की form में, string की form में कोई value दे रहे हो, तो that time you have to write dollar sign. उस टाइम पर डॉलर साइन लिखना है. अब हमें क्या चाहिए यहाँ पर? डू यू, इसने क्वेश्चन पूछा डू यू वांट टू प्रिंट नंबर 1 to 4. अब आइदर यू से यस और यू से नो, ठीक है? इफ यू आर टाइप यस, जब आप यस लिखते हो, देन फिर ये क्वेश्चन आएगा, इफ वाई डॉलर इक्वल्स टू यस. वाई डॉलर मीन्स वैल्यू ऑफ वाई डॉलर. वाई डॉलर का मतलब है वैल्यू ऑफ वाई डॉलर. इफ द वैल्यू ऑफ वाई डॉलर इज यस और इट इज मैच्ड विद यस, ये जो आपने यस लिखा है वो इस यस के साथ मैच करता है. इफ दिस कंडीशन इज ट्रू, मतलब डॉलर वाई डॉलर वैल्यू इज यस एंड दिस वन इज यस, बोथ इज इक्वल, दैट मींस कंडीशन इज ट्रू. कंडीशन ट्रू होगी देन इट विल प्रिंट 1, 2, 3 एंड 4. और इफ यू एंटर नो, एन ओ नो, और नो इज इक्वल टू यस, तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि जो नो है वो यस के साथ मैच ही नहीं कर रहा, नहीं मैच कर रहा, देन नो वन स्टेटमेंट विल एक्सक्यूट आफ्टर देन. देन के बाद जो भी लिखा होगा प्रिंट 1, प्रिंट 2, प्रिंट 3, प्रिंट 4, ये एक भी एक्सक्यूट नहीं होगा. इफ दिस कंडीशन इज फॉल्स, जब हमारी कंडीशन फॉल्स होगी तो ये एक भी एक्सक्यूट नहीं होगा. क्लियर? Is it clear? Okay, next topic, that is if then else statement. If then else statement, it is almost same as previous one, but in the previous one, if our condition is false, nothing will happen. In the previous one, कौन सा था previous one हमारा? If then statement. In if then statement, if our condition is false, मान लो condition false कर जाती है, then nothing will perform, nothing will execute on the screen, कुछ भी नहीं आएगा. But here in this case, if our condition is true, then the statement 1, which is written after this condition, this will execute. Otherwise means if our condition is false, so it will come here in the else and statement 2 will execute. So means here statement will execute according to the condition. If condition is true, then statement 1 will execute. If statement is false, the statement 2 will execute. Now see here, definition. This statement is used when we need to take decision in the program or we check the condition in the program. ठीक है, कंडीशन जब हम चेक करेंगे उस टाइम पर. नाउ सी हियर, हियर इफ चेक्स द कंडीशन गिवन बाय द प्रोग्रामर और इफ इट इज ट्रू. मान लो इफ ने हमारी कंडीशन चेक करी, ये वाली कंडीशन चेक हुई और दिस कंडीशन इज ट्रू. इफ इट इज ट्रू, मान लो ये वाली ट्रू हो भी गई, देन इट एक्सक्यूट द स्टेटमेंट 1. तो ये क्या एक्सक्यूट करेगा? स्टेटमेंट 1 को एक्सक्यूट करेगा. ठीक है, कब? When our condition is true. कौन सी वाली condition? If वाली condition हमारी true होती है, then we execute statement 1. Otherwise, the control will transfer to else part. Otherwise means, if our condition is false, हमारी condition false हो जाएगी, तो हम कहाँ आएंगे? Else में आएंगे. तो हमारा control कहाँ आ जाएगा? Else part में आ जाएगा. देखा ना? Otherwise, the control will transfer to else part. And execute the statement 2. And if our condition is false, so our cursor will come here in else statement and it will execute statement number 2. Okay? To end this
कंडीशनल स्टेटमेंट एंड इफ इज यूज्ड, ठीक है। अब देखो हमने इफ स्टार्ट किया था तो हमें एंड इफ भी लगाना पड़ेगा, एंड इफ इज कंपल्सरी इन केस ऑफ इफ, जहां पर भी इफ आएगा वहां पर हमें एंड इफ लगाना पड़ेगा। नाउ सी हियर, यहां पर भी इफ आया था तो उसके साथ हमने एंड इफ लगाया था, ठीक है। तो एंड इफ इज कंपल्सरी, लिखा भी है ना, टू एंड दिस कंडीशनल स्टेटमेंट एंड इफ इज यूज, ठीक है। देख लो बेटा यहाँ पर इफ को क्या बोला गया, कंडीशनल स्टेटमेंट। तो इस कंडीशनल स्टेटमेंट को आपको फिनिश करना है, मतलब एंड करना है, तो उसके लिए आपको एंड इफ लिखना पड़ेगा कि नाउ इट इज फिनिश्ड। इज इट क्लियर? ओके, नेक्स्ट इज दिस इज अ प्रोग्राम, राइट अ प्रोग्राम दैट एक्सेप्ट टू नंबर्स। एक्सेप्ट टू नंबर्स मीन्स इट आस्क टू नंबर फ्रॉम द यूजर, देन डिस्प्ले इट्स सम इफ इट इज ग्रेटर देन 80, मीन्स इट विल डिस्प्ले देयर सम ओनली इफ द सम इज ग्रेटर देन 80। इफ द सम इज लेस देन 80, देन इट विल नॉट डिस्प्ले देयर सम। क्वेश्चन इज क्लियर? क्वेश्चन इज सेइंग दैट राइट अ प्रोग्राम दैट एक्सेप्ट टू नंबर्स। एक्सेप्ट टू नंबर्स मीन्स इट आस्क टू नंबर फ्रॉम द यूजर, कि आप दो नंबर दो मुझे, जब आप दो नंबर दोगे कोई तो उनका हम क्या निकालेंगे, सम निकालेंगे, देन डिस्प्ले इट्स सम, और सम आपको दिखाएंगे तब दिखाएंगे जब इफ इट इज ग्रेटर देन 80, जब वो 80 से बड़ा होगा, और इट इज नॉट विजिबल इफ इट इज लेस देन 80। आई होप क्वेश्चन इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू। देन नेक्स्ट इज सॉल्यूशन। सॉल्यूशन क्या लिखा है, CLS, CLS called clear the screen, then input, enter first number, here variable name is A, there is no dollar sign, देखो A के बाद dollar sign नहीं लगाया है, but in the previous example, here after the Y there is a dollar sign, मैंने आपको difference बताया था कि when you take value in string form, string means collection of character, जब उस form में आप value लोगे, then you have to put dollar sign, और if you work with the values like number, number के साथ काम करोगे, there is no need to put dollar sign, तो यहाँ पर आपको A लिखना है और B लिखना है, there is no dollar sign, ठीक है, this A is for first number, this B is for second number, clear? After that logic part, sum equals to A plus B means add the value of A and B, ठीक है, जो भी value आपने user से लिए होंगी उन दोनों को आप add करोगे, if their sum is more than 80, मान लो ये जो इसका sum है, condition लगा रखी ना, sum is greater than 80, like 81 आ गया, 82 आ गया, 85 आ गया, 90 आ गया, कुछ भी आया, that is more than 80, जब 80 से बड़ा होगा तो क्या दिखाएंगे, प्रिंट, क्या प्रिंट करेगा ये, द सम ऑफ टू नंबर इज सम, ये सम लिख के नहीं आएगा, इस सम में सम की वैल्यू आएगी, कैसे पता लगा हमें सम के सब की वैल्यू आएगी, क्योंकि देखो यहां पर जो सम लिखा है, आपको यहां भी सम दिख रहा होगा, इसमें वैल्यू नहीं आएगी, लेकिन इस वाले में वैल्यू आएगी, ऐसा क्यों कह रहा हूं मैं, बिकॉज दिस होल लाइन इज रिटन इनसाइड डबल कोट्स, देखो यहां डबल कोट्स क्लोज है और ये डबल क्लोज स्टार्ट है, ठीक है, जो भी चीज, वट एवर थिंग्स इज रिटन इन साइड डबल कोटेशन मार्क दैट एक्ट एज अ मैसेज, उसे क्या बोलेंगे हम, मैसेज बोलेंगे, क्या बोलेंगे, मैसेज बोलेंगे, ठीक है, जो भी चीज आपके डबल कोट्स के अंदर लिखी हुई है दैट इज अ मैसेज, वो मैसेज है, लेकिन जो डबल कोट्स में नहीं लिखा हुआ है दैट विल अ वेरिएबल, उसे हम वेरिएबल बोलेंगे और वेरिएबल की वैल्यू डिस्प्ले होंगी, ठीक है, और एल्स, अब else क्या कहता है, else means if this condition is false, मान लो ये condition false हो जाती है, जब false होगी तो हम कहाँ आएंगे, else में आएंगे, और please enter the number again, एक message आएगा हमारे पास, please enter the number again, because हमने question पढ़ा था कि if the sum is greater than 80, then it will display their sum, तब वो sum display करेगा, और if it is less than 80 means if condition is false, then
इट विल नॉट डिस्प्ले एनी सम, तो उस टाइम पर वो कोई भी सम डिस्प्ले नहीं करेगा. लेट्स टेक सम नंबर लाइक वैल्यू ऑफ ए इज 60, वैल्यू ऑफ बी इज 30, वैल्यू ऑफ ए इज 60 एंड बी इज 30. मान लो एक प्रोग्राम हम लिखते हैं क्यू बेसिक में, तो 60 और 30 को प्लस करेंगे, 60 और 30 को प्लस करेंगे, द सम इज 90, आंसर मेरा 90 आता है. 90 इज ग्रेटर देन 80, यस दिस इज ट्रू. जब कंडीशन ट्रू होगी तो प्रिंट करेगा द सम ऑफ टू नंबर इज 90 बिकॉज द वैल्यू ऑफ सम इज 90. अब इसके अलावा क्या होगा, इफ यू एंटर नंबर लाइक 5 एंड 10, वैल्यू ऑफ 5 ए इज 5, वैल्यू ऑफ बी इज 10, देन देयर सम इज 5 प्लस 10 दैट इज 15, 15 इज द वैल्यू ऑफ सम. सम की वैल्यू क्या आ गई, 15 आ गई. नाउ 15 इज ग्रेटर देन 80, नो 15 इज नॉट ग्रेटर देन 80, मींस आवर कंडीशन इज फॉल्स. वंस द कंडीशन इज फॉल्स आवर गो टू एल्स पार्ट, यहां जाएंगे एल्स पार्ट में एंड इट विल डिस्प्ले प्लीज एंटर द नंबर अगेन. ये मैसेज आ जाएगा, इसका सम नहीं आएगा लेकिन इसका मैसेज हमारे सामने जरूर आएगा. क्लियर, नेक्स्ट एग्जाम्पल, राइट अ प्रोग्राम टू इनपुट अ नंबर एंड चेक वेदर इट इज अ नेगेटिव और अ पॉजिटिव. ये कह रहा है कि आपको एक नंबर एंटर करना है और चेक करना है दैट नंबर इज पॉजिटिव और नेगेटिव. नाउ सी हियर प्रोग्राम, इनपुट एंटर अ नंबर, दिस नंबर विल स्टोर इन वेरिएबल एन यू एम. जो भी आप नंबर एंटर करोगे वो किस में स्टोर हो जाएगा, एन यू एम में. ठीक है, इफ द वैल्यू ऑफ एन यू एम इज ग्रेटर देन 0, इफ एनी नंबर हु इज ग्रेटर देन 0 दैट इज कॉल्ड पॉजिटिव नंबर, लाइक 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 विच इज ग्रेटर देन 0 दैट नंबर इज कॉल्ड पॉजिटिव नंबर, तो इट विल प्रिंट पॉजिटिव नंबर. सेकेंड केस, एल्स इफ व्हाई इट इज रिटन एल्स इफ, बिकॉज हियर वी हैव मोर देन 2 कंडीशन. जब हमारे पास 2 से ज्यादा कंडीशन हो जाए तो उस टाइम पर हमें एल्स इफ लगाना पड़ जाता है. ठीक है, बिकॉज हियर इन दिस प्रोग्राम वी आर चेकिंग आइदर नंबर इज ग्रेटर देन 0, लेस देन 0 और इक्वल टू 0, मीन्स नंबर इज पॉजिटिव, नंबर इज नेगेटिव और 0, तीन ही हो सकते हैं, या तो नंबर पॉजिटिव होगा या नंबर नेगेटिव होगा या नंबर 0 होगा. ठीक है, तो इन केस ऑफ पॉजिटिव वी हैव सीन हियर नंबर इज ग्रेटर देन 0, जब नंबर 0 से बड़ा होगा दैट नंबर इज पॉजिटिव नंबर. इफ एल्स इफ नंबर इज लेस देन 0, लेस देन 0 मीन्स -1, -2, -3, -4, -5 लाइक दिस, तो इफ द नंबर इज लेस देन 0 देन इट इज अ नेगेटिव नंबर. ठीक है, अदरवाइज मीन्स इफ आवर कर्सर आवर कंट्रोल नाइदर गोज इन इफ स्टेटमेंट नॉर गोज इन एलिफ स्टेटमेंट एल्स इफ स्टेटमेंट देन डायरेक्टली इट कम्स हियर इन द एल्स पार्ट एंड इट प्रिंट्स इट्स 0 मीन्स नंबर इज 0 एंड देन स्टॉप द एग्जीक्यूशन, फिर वो रुक जाएगा. क्लियर, नंबर इज आइदर 0 और ग्रेटर देन 0 और लेस देन 0. इफ इट इज ग्रेटर देन 0 देन इट प्रिंट अ पॉजिटिव नंबर, लेस देन 0 इट प्रिंट्स अ नेगेटिव नंबर, और अदरवाइज फाइनली इट डिस्प्ले इट्स 0 मींस नंबर इज 0.